لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله. لعنة الله على آدائهم عاد الله من يومنا هذا إلى لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله في كتاب حكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكونوا تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزانہ محترم، یہ سورہ نساء کا سلسلہ جاری ہے. جو آیت پڑھنے کا شرف حاصل کرا ہے 29ویں آیت ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہا ہے کہ ایمان لانے والوں، تم آپس میں ایک دوسرے کا مال ناحق مت کھا جایا کرو، مگر یہ کہ آپسی رضا مندی سے تجارت کا لین دین ہو اور نہ اپنے آپ کو ہلاک کرو. بے شک خدا تم پر بڑا مہربان ہے. اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ناحق مال ایک دوسرے کھانا اللہ نے منع کرا ہے. ناحق مال کس کو کہتے ہیں؟ کسی کو دھوکہ دینا، کسی پہ ظلم کر کے مال لینا، سود لینا، جوا کھیلنا، اس طرح کے دھوکے کے مال سے اللہ نے منع کرا ہے. لا تکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکونوا تجارت عن تراض منکم، مگر یہ کہ تم تجارت ایک دوسرے کی رضامندی سے کرو، تجارت کرو. ان اللہ کان بکم رحیما، بے شک خدا تم پر بہت مہربان ہے. تو مال اس طرح ناحق مال کھانا حرام ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی تنبیہ کیا ہے. لیکن اگر تجارت ہے، تجارت میں بھی یہ ہے کہ آپسی رضا مندی سے تجارت ہو، آپسی رضا مندی سے تجارت ہو. کہ ملتا ہے روایتوں میں کہ رسول اللہ نے ایک شخص کو ایک چیز بیچی. جب بیچی تو رسول اکرم نے پوچھا کہ تیری کیا مرضی ہے اس میں؟ تو کہا میری مرضی بھی آپ نے جو قیمت دی وہی میری مرضی بھی ہے. تو رسول اللہ اکرم سمجھانا چاہ رہے تھے کہ سامنے والے کی مرضی ہونا. آقا صاحب اس کو یہیں بند کریں، کیونکہ میں نے شاید نا جو پہلے جب آیت پڑھی تھی تو تکونو بھول گیا تھا میں، تو پھر سے شروع کریں گے، پورا شروع کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ پھر آپ یوں کریں کہ آپ سورہ پڑھ کے آیت پڑھیں، سورہ پڑھ، کیونکہ آپ کو وہ خطبہ کرنے ضرورت نہیں. خطبہ تو میں چھوڑ دوں گا، آپ خطبہ چھوڑ دیں. اچھا، خطبہ میں غلط پڑھی تھی آپ آیت پڑھتے ہیں اس کے اندر؟ ہاں، خطبے میں غلط پڑھی، تکون نہیں آیا تھا، اب یاد آیا تکون نہیں آیا. خطبہ پھر سے کرتے ہیں. اللہ لا حول ولا قوة الا بالعلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان العین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلى آلہ آل اللہ لا سیما بقیۃ اللہ ولعنۃ اللہ علی اعدائہم عاد اللہ من یومنا ھذا الی لقاء اللہ. اما بعد، فقد قال اللہ فی کتاب حکیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم:
या अय्युल्लदीना आमनु ला तकुलू अम्वालुकुम बैनकुम बिल बातिल इल्ला अन तकूनू तिजारतन अन तराज़िम मिनकुम वला तक्तलू अनफुसुकुम इन्नल्लाहा काना बिकुम रहीमा। अज़ीज़ मोहतरम, ये सूरह निसा का सिलसिला जारी और सारी है। जो आयत पढ़ने का शरफ़ हासिल करा है 29वीं आयत है, जिसके अंदर अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाता है कि ईमान लाने वालों, एक दूसरे का माल ना हक न खाओ, मगर ये कि आपसी रजामंदी से तिजारत का लेन देन हो, और अपने आप को हलाक ना करो, बेशक खुदा तुम पर बड़ा मेहरबान है। तो ना हक माल क्या खाना होता? ना हक माल खाना जुआ, या किसी पे जुल्म करके माल ले लेना, किसी को धोखा देना, या किसी से सूद लेना, इस तरह के जो चीटिंग के जो हैं माल, उससे अल्लाह ताला ने मना करा है। लेकिन कहा कि हाँ, अगर तुमको करना है, फ़ायदा उठाना है, तो तिजारत करो वो आपसी रजामंदी से। इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, बेशक खुदा तुम पर बड़ा मेहरबान है। अल्लाह सुब्हान तआला, ये अल्लाह की मेहरबानी कि अल्लाह रोक रहा है इन चीज़ों से। वला तक्तलू अनफुसुकुम, उसकी भी इस्लाह करें, उसकी भी तफसीर पढ़ी जाएगी अभी, ये क्या होती है, हलाक क्या होता। तो रिवायत में मौजूद है कि सरकार ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को एक चीज़ बेची, तो जब उससे उसको बेची तो पूछा कि क्या तू इससे राज़ी है, क्या तेरी क्या मर्ज़ी है, तेरी क्या मर्जी? कहा कि मेरी मर्ज़ी भी यही जो आपकी मर्ज़ी है। तो कहा कि अभी तिजारत सही है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या, जब तक तुम एक दूसरे से राज़ी ना हो जाओ, तिजारत का मतलब ही होता है कि दोनों पार्टी राज़ी हों। क्या तेरी क्या मर्जी, सिखा रहा रसूल अकरम। हाँ, कहा अब तिजारत सही है कि तू भी उसमें राज़ी है। वला तख्तलू अनफुसुकुम से क्या मतलब है, अपने आप को हलाक ना करो। इसके अंदर क्या है, एक तो क्या पूरी सोसाइटी एक होती है, इस्लाम का आइडियालॉजी क्या है, पूरी सोसाइटी एक होती है। आप किसी को नुकसान देंगे तो आपका भी उसमें नुकसान है, पूरी सोसाइटी एक है, आपका भी उसमें नुकसान है। लेकिन जो तफासिर में बयान है कि वला तख्तुलू अनफुसुकुम, क्या मुराद है, अपने आप को हलाक ना करो, उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो ये सुसाइड है, खुदकशी, दूसरा किसी को खून करना है। क्योंकि आप जब खून करते हैं तो आपने सोसाइटी के आदमी का खून करा, मतलब अपने आप का खून करा, आपने हलाक कराया आपने आपको। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह कहा कि ये चीज़ें, ये मैंने इससे मना कराया कि खुदकशी करो या किसी और का कत्ल करो, सोसाइटी एक ही सोसाइटी है। या अपने आप को ऐसी जगह हालत में डालो कि आप पे कोई हमला कर दे, वो भी गलत है। या कैसे, जैसे कि रिवायतों में कि कुफ्फार के लश्कर में बगैर इजाज़त के खुद चले गए और घुस गए वहाँ, और वहाँ पर कत्ल हो गए, वो भी गलत है। बगैर किसी इजाज़त के कुछ भी चले गए, बस अपने आप को हलाक करा आपने, ये मैं मीज़ान पढ़ रहा हूँ। तो वो भी अल्लाह ने कहा है कि वो गलत है। इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, बेशक खुदा तुम पर मेहरबान है कि वो तुमको रोकता है इन चीज़ों से, तुमको रोकता है इन चीज़ों से। फिर अल्लाह ने आगे कहा है 30वीं आयत में, वो मैं अफल दाले का उदवान व जुल्मन फसोफा नुस्लीह नारा व काना दाले का अल्लाह यसीरा, और जो कोई तादी और जुम से ऐसा करेगा तो अनकरीब खुदा उसको जहन्नम में दाखिल करेगा, और ये बात खुदा को आसान है। तो फिर ये बात अल्लाह सुब्हान तआला ने रसूल अकरम से कही है मीज़ान के हिसाब से, क्योंकि अल्लाह ताला सज़ा सुना रहा है, सज़ा ये सुना रहा है कि जो कोई भी ऐसा करेगा, खुदकशी करेगा या कत्ल करेगा, अल्लाह तो अल्लाह ताला उसको अनकरीब जहन्नम में दाखिल करेगा, और इस बात खुदा को आसान है। लेकिन खुदा की रहमत है कि पहली आयत में अल्लाह ने कह दिया इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, कि बेशक खुदा तुम पर मेहरबान है, मेहरबानी अल्लाह ने यह करी कि आपको रोका ऐसा करने से, इससे पहले आपको जहन्नम में वो डाले, रोका है, तंबीह करी, ऐसा ना कर लेना, खुदकशी ना कर लेना, मायूस मत हो जाना, मायूस ना हो जाना, पहले तंबीह करिए, फिर उसके बाद कहा कि अगर तुम ऐसा करोगे तो अपने आप को हलाक करोगे। इन तज तनिबू कबारू कबारू मा तुनहाउना अनहू,
नुकफ़िर अनकुम सैयातिकुम व नुदखलिकुम मुदखलन करीमा। अगर तुम बड़े बड़े गुनाहों से इज्तनाब करोगे जिसका हमने मना करा है, तो हम तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देंगे और हम तुमको इज्जत की जगहों में दाखिल करेंगे। दो तरह के गुनाह अल्लाह ने बताया, एक तो बड़ा बताया कि बड़े गुनाह कबायरु मा तुनहौन अनहु, जिसका कि हम तुमको मना करते हैं उसे इज्तनाब करोगे तो हम तुम्हारे गुनाह बख्श देंगे। वो कौन से गुनाह है जो बख्श देंगे? इसमें इसकी तफसीर में वो गुनाह कौन से होगा जो बाकी बचन सयात ही कौन से सयात कौन से गुनाह का, वो छोटे गुनाह है, गुनाह सगैरा वो बख्श दिए जाएंगे। अगर बड़े गुनाह से इज्तनाब कराए तो अल्लाह छोटे गुनाह बख्श देगा। बड़े गुनाह कौन से होते हैं? इमाम सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं बड़े गुनाह वो हैं गुनाह कबीरा जिनके लिए खुदा ने आग की सज़ा रखी है, जिनके लिए खुदा ने आग की सज़ा रखी है वो बड़े गुनाह हैं। अल्लाह ने ख़ास आयत नाजिल करी है बड़े गुनाह कबीर गुनाह कबीरा के लिए, ख़ास आयत नाजिल करी, उनका मना किया है। तो बड़े गुनाहों की निशानी ये है कि अल्लाह ताला ने ख़ास तंबीह करी, ख़ास मना करा है और आग की सज़ा रखी है, ये बड़े गुनाह है। तो छोटे गुनाहों से अल्लाह ने माफ़ी का क्यों कहा है? कहा कि बड़े गुनाहों से तुम इज्तनाब करोगे तो छोटे गुनाह माफ़ कर देंगे। तो मीज़ा ने बड़ी खूबसूरत बात कही, मीज़ा ने कहा कि इंसान खताओं का पुतला है। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ने जो कहा है कि हम तुम्हारे छोटे गुनाह माफ़ कर देंगे, वो इसलिए कहा है कि इंसान की बस की बात नहीं है कि मासूम हो जाए, गुनाह तो होंगे। जब गुनाह होंगे तो अल्लाह ने उम्मीद दिलाई है, ये उम्मीद की आयत है कि देखो अगर तुम बड़े गुनाहों से बचोगे तो मैं तुम्हारे दूसरे गुनाह बख्शने को तैयार हूँ। अल्लाह ताला ने उम्मीद दिलाई है। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कोई भी गुनाह गुनाह कबीरा नहीं है जिसकी कि बख्शिश मांग ली जाए, कोई भी गुनाह गुनाह कबीरा नहीं है अगर जिसकी बख्शिश मांग ली जाए, और कोई भी गुनाह गुनाह सगीरा नहीं है जिसको कि इंसान किया करे, अगर करता चले जाए तो फिर सगीरा नहीं रहता हो, अगर गुनाह कबीरा कबीरा नहीं रहता जिसकी कि बख्शिश हो जाए। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने मौका दिया है, जब इंसान ये सोच ले, अगर ये भी मसला है, ये सोच ले गुनाह सगीरा के बारे में, कह रहे मैं तो कोई बात नहीं कोई बात नहीं, तो उसके दिल में एक सख्त बीमारी पैदा हो जाती है, वो होती है अल्लाह की ना फरमाने की, और वो ख़ुद अपने आप में बहुत बड़ा एक अजीम गुनाह बनता है, वो गुनाह कबीरा है कि हाँ मैं छोटा गुनाह में कर लूँगा, ये नहीं सोचता हो कि किसकी नाफरमानी कर रहा है, डिसओबीडियंस टू अल्लाह उसके अंदर दाखिल हो जाता है। तो कोशिश इंसान करेगा गुनाह कोई करे ही नहीं, कोशिश ये हो नीयत ये हो, तो हमेशा तौबा करता रहे बंदा। एक दुरूद पढ़ दें, اللهم صل على محمد وعلى آله। ये आया जो अब आगे की आई है वो मर्द और औरत के जो भी फजाइल हैं उनके बारे में आ रही है। बला ततमनु मा फद्दला बिही बादकुम अला बाद लिर रिजाले नसीबुम मिम्मा मक्तसबू वलिन निसाई नसीबुम मिम्मा मक्तसबना वो यसल्ला मिन फदली इन्नल्लाह काना बिकुल्ले शैइन अलीमा। जिन चीज़ों में खुदा ने बास को बास पर फजीलत दी है उसकी हवस मत करो, औरतों को मर्दों को उनका हिस्सा है जो उन्होंने किया, औरतों को उनका हिस्सा है जो उन्होंने किया, और खुदा से उसका फजल तलब करते रहो, बेशक खुदा हर चीज़ से हर शे से वाकिफ है। अल्लाह सुब्हान तआला ने मर्द को अलग चीज़ के लिए बनाया है, औरत को अलग चीज़ के लिए बनाया है, दोनों की जो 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 भी जो जो भी मकामात हैं अपने हिसाब से हैं, एक दूसरे की हवस नहीं करना, एक दूसरे की हवस नहीं करना। क्या मीज़ा ने बहुत खूबसूरत बात करी है, मीज़ा ने कहा है मर्द को इजाज़त है चार शादी की, चार शादी की इजाज़त है, मर्द को विरासत में से दुगना हिस्सा मिलता है, औरत को
चार शादी, एक ही शादी की इजाज़त है, एक ही मर्द रहेगा उसका, और उसको उसको विरासत में आधा हिस्सा मिलता है। तो ये नहीं कि बैठ के औरतें करती रहें हवस कि हाय मर्द को दत्ता मिल गया, हमको क्या है, हमको क्या है। मीज़ा ने बताया कि अगर इस तरीके से अगर औरतों के अंदर ये मसला पैदा हो जाए कि मर्द को क्यों है तीन दो तीन चार शादी का, तो एक तरह से उसमें जेलसी पैदा होती है, एक एक एक, एक मुश्किल पैदा होती है, और मुश्किल पूरी कम्युनिटी की मुश्किल बन जाती है वो मुश्किल, क्योंकि क्या हवस है ना कि हाय उसको क्यों मिल गया हमको नहीं मिला। आज आप सोसाइटी में जाएँ वो तोड़ते हैं कितने बैठ जाएंगी कि वाई दें वाई नॉट बी अस। आजकल ये लिबरल सोसाइटी में ही हो गया है, और इसीलिए इतनी जेलसी और एनवीनेस ये हसद फैल चुका है। इसी को अल्लाह सुब्हानहू ने मना करा है, इसी को अल्लाह सुब्हानहू ने मना करा है कि ये बीमारी फैल ना पाए। आदमी की जो फितरत है, आदमी की जो कुव्वत है, आदमी का जो वो जिस तरीके से अल्लाह ताला उसको बनाया है उस हिसाब से उसकी उसको अलग हक़ दिए हैं, और औरतों की जो सलाहियत हैं उन उस उसको अलग हक़ दिए अल्लाह ने, उसके हुकूक़ अलग हैं। एक तो ये कि दूसरे का जो दिया उसको हवस न करो, और चूँकि इंसानियत होती है कि वो एक्सेल करे, सबसे आगे बढ़ जाए। तो अल्लाह सुब्हान तआला का यसूलुल्लाह मिन फजली, तो खुदा से उसका तलब फजल तलाब कर, फजल तलब करो, यसूलुल्लाह मिन फजली, खुदा से उसका फजल तलाश करो। तो अल्लाह सुब्हान तआला क्या कह रहा है कि ये नहीं कि तुम हवस करते बैठो, खुदा से खुद मांगो, अल्लाह तो देते बैठा ना, तो अल्लाह की तरफ चेहरा करो और अल्लाह से फजल यानी दुआएँ करो। लेकिन ऐसी दुआ मत करने बैठ जाना कि जिसको किसी को दूसरे को फजल दिया है वो आप लेने बैठ जाएँ। आप अपना खुद का फजल तलब करें, आप हसद करें नहीं करें कि नहीं नहीं वो जो दिया वो ही मुझे मिले, नहीं भाई अपना खुद लो ना, आप अपनी दुआएं करें, दूसरों के लिए भी आप अच्छी दुआएं करें। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह सुबहान तआला से उसका फजल तलाश करोगे तो खुदा बहुत खुश होता, खुदा बहुत खुश होता, और ये सबसे बड़ी इबादत है खुदा से दुआ करना उसके फजल की। अगली आयत में वली कुल्ली जालना मवालिया मिम्मा तरकन वालदाने वल अकरबून वल्लदीन अकदत ऐमानुकुम फआतुहुम नसीबहुम इन्नल्लाह काना अला कुल्ले शैइन शहीदा। माँ बाप या रिश्तेदार जो कुछ छोड़ मरे हमने हर एक का वारिस मुकर्रर किया है, और जिन लोगों से तुमने अख़्ज़ लिया उनको भी उनका हिस्सा दे दो, बेशक खुदा हर चीज़ पर शाहिद है, इसका तर्जुमा है। तो अल्लाह सुब्हान तआला फरमाता है कि सब के मैंने वारिस मुकर्रर कर दिए हैं, माँ बाप छोड़ के मरे, रिश्तेदार छोड़ के मरे, कुरान में सबकी आयत है, हम ज़्यादातर आयतें पढ़ चुके हैं, हर एक के वारिस मुकर्रर हैं अल्लाह सुब्हान तआला के फरमाता। और जिनसे तुमने अहद लिया है उनको भी उनका हिस्सा दे दो, और खुदा कहता है कि मैं हर चीज़ पर गवाह हूँ। तो रिश्तेदारों में एहले बैत की जो अहादीस हैं उसमें सबसे ज़्यादा क़रावत में वो है जो के रहम से सबसे पास है, माँ के रहम से जो सबसे पास में उसका सबसे बड़ा हिस्सा होता है। मीज़ान ने कहा कि वल्लदीना अक़दत ऐमानुकुम से क्या मुराद है कि जिनसे तुमने अहद लिया है उनको भी उनका हिस्सा दे दो। तो मीज़ान ने कहा है कि इससे मुराद शादी की रिश्ते हैं, क्योंकि शादी के अंदर भी आप अहद लेते हैं। तो मियाँ और बीबी के हक़ को खुदावंद करीम ने इस तरीके से कहा वल्लदीन अक़दत ऐमानुकुम फ़ आतुहुम नसीबहुम से मुराद शोहर और
बीवी बीवी इससे मुराद है, मीज़ान की जो तफसीर है उसमें बयान किया गया। अब ये आगे की आयत बड़ी सीरियस आयत है, इंशाल्लाह हम इसको धीरे धीरे पढ़ेंगे। एक दुरूद पढ़ दें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसाई बीमा फजलाओ बाद हम अला बादी वो बीमा अनफकू मिन अम्वाल हिम फ़ालहाती व कान तातुन व हाफिज लिलगैबी बीमा हाफिज अल्लाह वल्लाती तखाफूना वल्लाती तखाफूना नुशुज होना फाइज होना वहजर होना फिल फिल मजाजी वदरिब्बू होना वदरिब्बू होना फ इन अतैनाकुम फला तबगु इलैना सबीला इन्नल्लाह काना अलियुन कबीरा। एक दुरूद पढ़ दें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ये बड़ी ख़ास आयत है, इसको अपन धीरे धीरे पढ़ेंगे। अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसाई, मर्दों को हमने औरतों पर मुसल्लत किया है। बीमा फ़द्दला बादो हम अला बाद, क्योंकि बास को हमने बास पर फजीलत दी है। वो बीमा अनफ़ु अम्वाल हम, और इसलिए कि मर्द अपना माल खर्च करते हैं। फ़सालेहातु व काने तातून, तो जो नेक बीबियाँ हैं वो इताद गुजार होती हैं। हाफिजातुल लिल गैबी बीमा बीमा हाफिजल्ला, इसका क्या मतलब हुआ? तो जो नेक बीबियाँ हैं वो इताद गुजार होती हैं, और जिन चीज़ों की खुदा ने जिन चीज़ों में खुदा ने उनको हिफाजत करने का कहा है, वो मर्द की गैर हाजिरी में उनकी हिफाजत करती हैं। समझ में आया? जिन चीज़ों में खुदा ने हिफाजत करने का कहा है, अपने मर्द की गैर हाजिरी में उसकी उनकी हिफाजत करती हैं। और जिन औरतों के बारे में तुम्हें खौफ पैदा हो जाए कि वो सरकशी पे उतर आई हैं, तो पहले तो उनको ज़बानी समझा, और उस पर ना माने तो उनके साथ सोना तर्क कर दो, और उस पर भी न माने तो उनको पीटो, और अगर वो इताअत करने लगे तो उनको नुकसान पहुंचाने की राह न ढूंढो, बेशक खुदा आला और बुज़ुर्ग है। इसका तर्जुमा है, तो खुदावंद करीम ने मर्द को मुसल्लत करा है, वो घर का लीडर होता है, वो घर का लीडर होता है वो, क्योंकि क्योंकि बास को खुदा ने बास पर फजीलत दी है, आदमी को मर्द को औरत पर फजीलत दी है, इस तरीक़े से दी है कि मर्द के अंदर जज्बात कम होते हैं और सोचने की ताकत ज़्यादा होती है, वो जज्बात ही नहीं होता है, और उसमें अदल की ताकत होती है कि उसका दिमाग उसको अल्लाह ने उसके जो उसकी नफ्सियात बनाई इस तरीके की बनाई कि वो उसमें अदल की ताकत होती है, सब्र ज़्यादा कर पाता है, सब्र तहमुल, और उसके अलावा वो माल खर्च करता है, तो माल खर्च करता, तो इस वजह से खुदा ने कहा है कि उसको हमने घर का हाकिम बनाया है, उसको मुसल्लत किया है। तो अल्लाह तआला ने कहा नेक बीबियाँ, जो नेक बीबियाँ होती हैं वो इताअत करती हैं, नेक बीबियाँ इताअत करती हैं, यानी इन हुक्मों की इताअत करती हैं, और जिन चीज़ों के खुदा ने हिफाजत करने का कहा है वो मर्द की गैर हाजिरी में उनकी हिफाजत करती हैं। अब वो जो नेक बीबियाँ हैं वो इताअत क्या करती हैं, पहले इताअत पर आ जाएँ, उसके बाद अपन आगे चलेंगे। इताअत से क्या मतलब है? नेक बीबियाँ इताअत करती हैं। इताअत का ये मतलब नहीं कि 24 घंटे मियाँ की बात सुने, इताअत से मीज़ान पढ़ रहा हूँ मैं, 24 घंटे मियाँ उनकी प्रॉपर्टी को देख सकती हैं, उनके सोशल अफेयर जो सामाजिक चीज़ें उन पर जा सकती हैं, अगर वो जायज़ हैं, जायज़ चीज़ें वो कर सकती हैं। ये नहीं कि 24 घंटे जो मियाँ करे और मियाँ सोच ले कि अब मैं उसको पूरा कंट्रोल करूँगा, ऐसा नहीं है। उसकी भी अपने हकूक हैं, उसकी अपनी प्रॉपर्टी का कंट्रोल है, उसको सोशल लाइफ है उसकी, बस ये है कि ऐसी ऐसी बात ना करे जिससे कि मियाँ नाखुश हो जाए या झगड़े पैदा हों, मियाँ को भी समझना चाहिए।
तो मियाँ को भी समझना चाहिए इस बात को। तो इताअत कायम है, फिर इताअत कायम है, ये बात मीज़ा ने समझाई। इताअत है जब मर्द उसके साथ अक्त करता है, उसको मेहर देता है, तो इताअत होती है सोहबत के रिश्तों में। जब जब सोहबत का रिश्ता है तो मर्द की हुक्म को माने, मर्द की ख्वाहिश को पूरा करे, मना ना कर दे, ये इताअत है। और दूसरी इताअत क्या है, दूसरी इताअत क्या है कि उसके पीठ पीछे उसकी माल की हिफाजत करे। तो ये ना कि जो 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 नेक बीबियाँ इताअत करती हैं और जिन चीज़ के खुदा ने मर्द के पीठ पीछे हिफाजत का हुक्म दिया उसकी हिफाजत करती हैं, तो वो क्या है, दो चीज़ें हिफाजत करती हैं, एक तो आबरू अपनी इज्जत उसकी उसकी हिफाजत करती हैं, दूसरी करती हैं माल की हिफाजत, माल की हिफाजत। यानी कि मियाँ चले गया और यहाँ लिया क्रेडिट कार्ड और खर्च पे खर्च किए जा रहे हैं, एक तो आबरू की हिफाजत करेंगी। आबरू की तो आसान है, माल की मुश्किल है। तो उधर मियाँ गया क्रेडिट कार्ड पर लगा था, मॉल के चले गए, बेचारे को मियाँ को मुश्किल में डाल दिया, वो गलत, अल्लाह मना करता उसका, अल्लाह मना करता। तो आगे क्या है कि अगर तुमको खौफ पैदा हो जाए कि वो सरकशी पर उतर आई हैं, तो अल्लाह ताला ने तीन चीज़ कही हैं, एक साथ नहीं कही, एकदम धीरे धीरे कहा। क्या कहा मैंने, उनको समझाओ, समझाओ, फिर कहा अगर नहीं समझे तो उनके साथ सोना तर्क कर दो। मतलब सोना तर्क कर दो मतलब कि ये नहीं कि साथ में नहीं सो, ये उनको हाथ ना लगाओ, मतलब साथ में तो सो आप लेकिन हाथ नहीं लगाओ उनको, ताकि उनको तू नसीहत हो। अगर उस पर भी राज़ी नहीं हो तो उनको मारो, लेकिन मारना ऐसा नहीं कि आपने इंजूर कर दिया उसको, ऐसा भी नहीं है भाई, ऐसा भी नहीं है, मैं तफसील ऐसा भी नहीं है कि ऐसा नहीं कि आपने उसको हलाक कर दिया, गलत है। ये अभी हदीस से पढ़ने वाला हूँ, हदीस आने वाली हैं, वो औरतें भी सुन रही हैं, हदीस आने वाली हैं आपके फेवर में भी। एक दुरूद पढ़ते हैं, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पहली तो एक ये है कि अस्मा बिनते यजीद जो थी वो सारी औरतों ने उनको भेजा सरकार के पास, सारी औरतों ने मिलकर भेजा और कहा सरकार में आपके, और सरकार अपने असाब के साथ बैठे हुए थे, बड़ी खूबसूरत हदीस है ये, सरकार अपने सारे असाब के साथ बैठे हुए थे और वो आई और कहा कि या रसूल अल्लाह मैं पूर्व और पश्चिम की सारी औरतों की बात लेके आपके सामने आई हूँ, सब औरतों ने मुझे भेजा है और मुझे यकीन है कि कोई भी औरत मुझसे ना इत्तेफाक़ नहीं करेगी जो मैं आपसे पूछ रही हूँ। सरकार ने कहा बोलो क्या कहना, तो पूरा तो नहीं पढ़ूंगा लेकिन उसके लब लुआ भी है, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि सरकार हम आदमी को तो इतना अल्लाह ने हुकूक दिए हैं कि वो जुमे की नमाज़ पढ़े, किसी को तदफीन में चले जाए, हज करने चले जाए, जिहाद करे, और हम औरतें घर में बैठी रहती हैं और बच्चों की देखभाल करती हैं, मियाँ की ख्वाहिशों को पूरा करती हैं, उनकी माल की हिफाजत करती हैं, हम सब करती हैं और वो ये सब करते हैं। तो कहा कि हमारा क्या है इसमें सवाब है, हमारा क्या हिस्सा हुआ, तो सब बड़े बड़े काम करते हैं। तो सरकार अपने असहाब की तरफ पलटे और फरमाया क्या कभी तुमने किसी औरत को इससे बेहतर इस तरीके से मज़हब के बारे में सवाल करते सुना। तो असहाब ने कहा सरकार हमने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि कोई औरत इस तरीके से आपसे बात करने भी आएगी। तो सरकार ने जवाब दिया कि जाओ और सारी औरतों को जाके कह दो कि अगर वो अपने मर्दों के साथ अच्छी तरीके से रहती हैं तो जितना ये मर्द जो सब करते हैं वैसे उतना के उतने तुम्हें सवाब अपने कामों में। सुभान अल्लाह। अल काफ़ी में यह हदीस है जो कि आइमा तहरीन की तरफ से है कि औरत का जिहाद यही है कि अपने शोहर के साथ अच्छी रहे, ये औरत का जिहाद है। अब मैं हदीसें पढ़ूंगा क्योंकि मैंने वो मैं पढ़ चुका था, हदीस आयत पढ़ ली है मैंने, तीन स्टेप वाली पढ़ ली है, तो अब मैं कुछ हदीसें पढ़ूंगा। इमाम अली फरमाते हैं कि औरत तुम्हारे फूल है, तुम्हारी नौकरानी नहीं है, तुम्हारा फूल है, तो नौकरानी मत समझ लेना उसको।
सरकार फरमाते हैं रसूल अकरम, औरत एक तरह से गुड़िया की तरह है, जो उसको लेता वो उसको उसको बर्बाद ना कर दे, बर्बाद नहीं कर दे उसको। फिर सरकार फरमाते हैं कि तुम औरत को आगोश में कैसे ले सकते हो जबकि तुमने उसको मार लिया है, कैसे ले सकते हो तुम उसको आगोश में जब तुम उसको मार चुके हो। तो इस्लाम ने तंबीह कराया कि इस तरह से जुल्म करने न बढ़ जाना। इस्लाम एतदाल का मजहब है, इस तरीके से कि रसूल अकरम ने कभी भी अपनी हुकूमत के अंदर किसी औरत को हाकिम ना बनाया, गवर्नर नहीं बनाया, कभी जज नहीं बनाया, कभी जज नहीं बनाया। हालांकि दूसरे इस्लाम इन बात की गवर्नरशिप से और या फौज में या जैसे कि जज बनने से मना करता औरत को, क्योंकि उसके लिए आपकी साइकोलॉजी अलग होना चाहिए जो मर्द की होती, कि सब्र वाला हो, हिम्मत वाला हो, बहादुर हो, अदल हो, जज्बात नहीं हावी आ जाए। लेकिन दूसरी चीज़ों में सरकार ने औरतों को हर जगह रखा, मेडिकल फील्ड, मतलब कि फौज के अंदर जब सरकार जब जाते थे, जब लोग जख्मी होते थे, औरतें मरहम पट्टी करती थी। तो मीज़ान में है कि बाकी सारे जो फील्ड हैं सब खुले औरतों के लिए, टीचिंग फील्ड हो गया, पढ़ाई का हो गया, कितना बड़ा फील्ड, या टेक्निकल फील्ड है, या मेडिकल स्पेशलिटीज़ हैं, बड़ी बड़ी चीज़ें आप जाएँ सब खुली पड़ी हैं आपके लिए। और आपकी सोशल लाइफ में आपको आज़ादी है, ऐसा नहीं कि आपको मर्द लेकर 24 घंटे बैठा है, नहीं नहीं, और मर्द को चाहिए वो बहुत अच्छी तरह से मिले। सरकार की हदीस है अपने जितने अच्छे मैं अपनी सोचा साथ रहा कौन रहा है, मैं पढ़ चुका हूँ हदीस, कौन रहा है। हमको सरकार से सीखना चाहिए कि उन्होंने अपनी औरतों के साथ कैसे रहते थे, घर में काम करा करते थे सरकार, या इमाम अली बीबी फातिमा सामने खड़े हो जाया करते थे, ये हमको सीखना चाहिए। एक बेला लेकिन औरतों में चाहिए कि मियाओं के हकूक को इज्जत करें, उनको हाकिम माने, ऐसा नहीं सोचे कि अरे यू एंड मी आर इक्वल, यही शैतान का फतूर है, हम दोनों बराबर के हैं। आजकल वैसे ही चला मी एंड यू आर इक्वल, वी हैव इक्वल ओपिनियन, वो गलत है। उसको आप इज्जत दें, उसको घर का लीडर माने, तो शादी चलती है। वो मर्द औरत का गुलामी खुद हो जाए तो बात अलग है, वो भी गलत है कि जो मी भी बोलो सुन, तो वो घर फिर शैताना घर हो जाएगा। फिर तो औरत ना तो आप खुद अपनी इज्जत करेंगे, ना बीवी आपकी इज्जत करेगी, क्योंकि अब आप अल्लाह के हुक्म को नहीं मानेंगे तो मोहब्बत तो अल्लाह देता ना मियाँ बीवी बीच में। अब शोर ने सोचा मैं बीवी की सुनूंगा, अल्लाह की नहीं सुनूंगा, अब क्या होगा, सोचेगा तो ये कि उसको मोहब्बत मिलेगी नहीं मिलेगी, शैतान मिलेगा, झगड़े हो रहे होंगे, क्योंकि उसने क्या करा, शैतान ने तवक्कुल करा, ये नहीं सोचा कि अल्लाह की बात करके खुद चलाता अपनी, खुद गाइड करता। हालांकि शुरू में कुछ इख्तलाफ होता लेकिन एंड रिजल्ट अच्छा होता है, एंड रिजल्ट मोहब्बत का होता है, बीवी चाहती है कि मियाँ उस पर हावी हो, उसको रास्ता दिखाए, दुरूद पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। व इन खिफ्तुम शिकाकन बैनिहुमा फबअसु हकमन मिन अहलिही व हकमन मिन अहलिहा व इन युरीदा इस्लाहा वफ़िक अल्लाह बैनहुमा इन्नल्लाह काना अलीमन खबीरा। अगर तुमको एक खौफ पैदा हो जाए कि दोनों में अनबन है, यानी मियाँ बीबी में, तो एक मुनसिफ मर्द की तरफ से चुनो, मुकर्रर करो, और एक मुनसिफ औरत की तरफ से मुकर्रर करो। और अगर तुमने इस्लाह कराने की कोशिश करी, तुमने चाहा कि इस्लाह करा दे, तो अल्लाह भी उनमें मुआफ़क़त पैदा कर देगा, और बेशक खुदा जानने वाला खबरदार है। ये इस्लाम की ब्यूटी है कि ये जो कोर्ट, इस्लामिक कोर्ट अल्लाह ने अजीब बनाई है मियाँ बीवी के झगड़े की, उसमें इस्लामिक कोर्ट में अल्लाह ने घर वालों को रखा है, ये एक मुनसिफ मर्द की तरह से रखो, एक मुनसिफ मर्द, कोशिश ये हो कि उनकी फैमिली में से हो, फैमिली में हो तो बेहतर है। ये मैं पढ़ रहा हूँ, ये ख़ास पढ़ रहा हूँ मैं आयतुल्लाह ईमानी की तफसीर में से, ये बात कोशिश हो कि मर्द की फैमिली में से हो, फैमिली में से होगा ना
आपस में मोहब्बतें बढ़ती हैं, एक दूसरे की इज्जत होती है, बात बाहर भी नहीं जाती है और इस्लाह पैदा होती है। अगर फॉर्मल कोर्ट में चले जाएंगे ना, कोई जान पहचान का नहीं होगा, तो टेंशन बढ़ जाता है और झगड़े हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने इस मामले के अंदर घर वालों को करा है, क्या कहा है, एक ये जो चीज़ है ना, जो इसका जो तर्जुमा जो है, फबअसु हकमन मिन अहली व हकमन मिन अहलिया, तो एक मुनसिफ मर्द की तरफ का हो और एक मुनसिफ औरत की तरफ का हो, मिन उनकी तरफ से मतलब उनके खानदान का हो, ये इसकी ब्यूटी है। जब घर वाले होंगे तो इस्लाह होगी, झगड़े नहीं होंगे और बाद लोग जिद पे भी नहीं आएंगे और बाद बाहर भी नहीं जाएंगे। ये अल्लाह की हिकमत हिकमत, ये इस्लाम की ब्यूटी है भाई। मॉडर्न कोर्ट में ऐसा थोड़ी होता है, आप डिवोर्स के लिए चले जाएँ, इस तरह की नाजुक बातें नहीं होती हैं। यही है, यही चीज़ है कि आप अल्लाह की कोर्ट को पे जाएंगे, अल्लाह की हिकमत को सुनेंगे तो बात साफ होगी। इसलिए आप जाएँ वेस्टर्न वर्ल्ड में डिवोर्स फटफट हो जाती है, शियों में डिवोर्स होना बहुत मुश्किल काम है, इतनी इतनी अल्लाह ताला रोके लगाएं, तीन तीन तलाक हैं, ये है, लेके आओ मुनसिफ लेके आओ, घर वालों को मुनसिफ लेके आओ, अल्लाह चाहता है इस्लाह हो जाए। क्या कहा इसमें, क्या कहा अल्लाह ताला, अगर वो इस्लाह कराना चाहेंगे तो खुदा उनमें मोहब्बत मिलाप पैदा कर देगा। इसी भी खूबसूरती सुने आप कि जब मुनसिफ बैठेंगे कहेंगे इनकी इस्लाह हो जाए, तो अल्लाह ताला ने कहा है कि अल्लाह उस वक़्त उनमें मुवाफ़क़त पैदा कर देगा। मुवाफ़क़त तो खुदा पैदा करता है ना, अल्लाह ने कहा लेके आओ मुनसिफ, तुम इस्लाह कराओ, मैं इनके दिलों में मोहब्बत डालूंगा। अभी मॉडर्न कोर्ट में ऐसा थोड़ी होता है, आप मॉडर्न कोर्ट में चले जाएं। इसलिए आजकल मैंने ये देखा कि ट्रेंड क्या हो रहा है, जाके फॉरेन कोर्ट चले जाते हैं डिवोर्स देने, ये नहीं सोचते कि जरा मोमिन है भाई, पहले मुझसे पहले क्या आओ, कुछ नहीं झगड़ा होगा, ईगो आ गया चले गए, इसलिए इतने घर टूट रहे हैं। अगली आयत वाबुदुल्लाह है, वाबुदुल्लाह वला तुशिकु बिहि शैउ व बिल वालिदैनि एहसानं व बिज़िल क़ुरबा वल यतामा वला मसाकीना वल जारिज़िल क़ुरबा वल जारिल जुनूबी व साहिबि जंबी वल यबनि सबीली व मा मलकत ऐमानुकुम इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फ़खूरा। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलिह। तो खुदा की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न बनाओ, और वालदेन से और रिश्तेदारों से और यतीमों से और मोहताजों से और नज़दीकी के पड़ोसियों से और दूर के पड़ोसियों से और पास बैठने वालों से और मुसाफिरों से और जो लोग तुम्हारे कब्ज़े में, सबके साथ एहसान करो, सबके साथ एहसान करो, बेशक खुदा शेखी करने वाले, बेशक खुदा तकब्बुर करने वाले और शेखी करने वाले को दोस्त नहीं रखता है। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह कहा कि सबसे पहले मेरी इबादत खालिस होकर करो, इखलास के साथ मेरी इबादत करो, और मेरे साथ जो शरीक मत बनाओ। शिरकत में सबसे बड़ा नफ्स आता है, नफ्स को मत पे लेके आओ। उसके बाद कहा सबसे बड़ा हक़ वालदेन का कहा, उन्होंने वालदेन साथ हक़ होगा। तो उसके बाद कहा है क़ुरबा, जो कि रहम की मादर के रहम के क़ुरबा जो सबसे ज़्यादा उनके साथ मोहब्बत। दूसरा मुकाम, तीसरा मुकाम हमेशा यतीम का आया, चौथा मुकाम मोहताज का आया, जो बेचारे गरीब हैं। उसके बाद मुकाम किसका है, नज़दीक के पड़ोसी का। दो पड़ोसी हैं इसमें, दो अल्लाह ने इसमें दो लगे, नज़दीक के पड़ोसी और दूर के पड़ोसी। पहले नज़दीक के पड़ोसी का ज़्यादा हक़ है, दूर के पड़ोसी का भी हक़ के लिए पहले इनका नाम आया। 40 घर इधर 40 घर उधर, जब जो मिलता है हदीस में रसूल अकरम फरमाते हैं, बोला मुत्तकियान फरमाते हैं हमको डर ये था कि रसूल अकरम ने इतने बताए थे पड़ोसी के हक़ के, हमको डर था कि उनको वारिस भी नहीं बनाते जायदाद का। तो फिर मैं तर्जुमे की तरफ जा रहा हूँ, क्या तर्जुमे तरफ कि नज़दीक का पड़ोसी और दूर का पड़ोसी, उसके बाद जो पास में बैठे वाले हैं
पास में बैठने वाले दो लोग हैं जो आपके पास आके दोस्त कंपेनियंस बैठते हैं, वो पास में बैठने वाले हैं। एक और कौन पास में बैठने वाले हैं? जो आपकी जर्नी में आपके साथ हो जाते हैं, वो भी पास में बैठने वाले होते हैं। तो कहा उसको कहते हैं साहिब बिन जंबी, पास में बैठा था। उसके बाद इब्न सली सबील, जो लोग मुसाफिर हैं, भले पैसा वाला मुसाफिर है लेकिन बेचारा घर से दूर है, उसकी हेल्प कर। उसके बाद कौन? माँ मलकत ऐमानुकुम, जो तुम्हारे कब्जे में है, कौन? लोंडी गुलाम, उनके साथ भी अच्छे रहो। सबके साथ इंसान अच्छा रहे, ये ज़रूरी है सबके साथ इंसान अच्छा रहे। इन्नल्लाह काना लाहिब मन, इन्नल्लाह लाहिब मन काला मुख्तालन फ़कूरा, खुदा बेशक जो एरोगेंट है, जो तकब्बुर करने वाला, शेखी करने वाला, अल्लाह उसको दोस्त नहीं रखता है। जो तकब्बुर वाला होगा ना, वो ये काम नहीं कर सकता, शेखी खोरी काम नहीं कर सकता। इसके लिए इंसान में बहुत खुशू चाहिए इन सब चीज़ों करने के लिए। तकबर वालों के पास कोई बैठता भी नहीं भाई, पास वालों के साथ भी कोई बैठना तक पसंद नहीं करता। अगर आप शेखी करना शुरू कर देंगे तो आपके पास उठ के भाग जाएंगे। आगे अल्लाह ताला ने कहा है इन याद अल्लदीना यब खलूना वो यामरुन्नास बिल बुखले, वो यक्तुमुना मा आताहुल्लाहु मिन फ़ज़ली व आतदना लिल काफिरीना अज़ाबन मुहीना, जो ख़ुद भी बुख करें और लोगों को बुख करने का कहें, और जो खुदा ने अपने फजल दिया उसको छुपा छुपा कर रखें, और खुदा ने कुफ्र करने वालों के लिए जलील करने वाला अजाब रखा है, ये उनके लिए है। ये जो कौन है? ये लोग हैं अमीर लोग हैं जो बुख्ल करते हैं। वल्लदीना यबखलूना, जो बुख्ल करते हैं, वो यामरुन्नास बिलबुख्ल, और लोगों को भी बुख्ल करने का कहते हैं। कैसे कहते हैं? मीज़ा ने कहा कि ये बुख्ल क्यों करते हैं? कहा बुख्ल इसलिए करते हैं कि ये खुद पसंद होते हैं, खुद की शोहरत चाहते हैं, खुद पसंद होते हैं, और इनकी तबीयत में अंदर छुपा हुआ शिर्क होता है, खुदा के साथ अपने आप को रखते हैं, और दूसरों को बुख्ल करने का कहते हैं। मीज़ा ने कहा कोई कहने जाता नहीं कि बुख्ल करो, आपके आमाल आपके ज़बान से ज़्यादा ताकतवर होते हैं। अगर आप अमल कर रहे हैं, अगर आप पैसे वाले हैं और आप बुख्ल कर रहे हैं, तो आप लोगों को सिखा रहे हैं आप भी ना दें। ये है, ये नहीं कि जाके कहता हो, और जो कुछ खुदा ने दिया उसको छुपा छुपा के रखें। ये क्या है? छुपा के ऐसा रखते हैं? मीज़ा ने बहुत खूबसूरत बात कही, छुपा के ऐसा रखते हैं। ये जो पैसा वाले लोग होते हैं, अल्लाह ने दिया उनको $1,000,000 और कपड़े पहनेंगे $5 के, कार रखेंगे छोटी, दिखाने को कि हम गरीब हैं, ताकि हमारे पास कोई आए मांगने नहीं आए, हम तो गरीब लोग भाई। ये इस तरह से छुपा के रखते हैं जो खुदा ने फजल दिया है, इसलिए कोई आए उनका पीछा नहीं पकड़े। कोई आतत ना लिल काफिरीन अज़ाबन मुहीना, तो खुदा ने उनको कुफ्र काफिर कहा है, क्योंकि अल्लाह की नेमत का कुफ्र कर रहे हैं, उनके लिए जलील करने वाला अजाब रखा है। वल्लदीना युनफिकून अमवालहुम रिया अन्नास वला यूमिनू बिल्लाह वला बिल यौमिल आखिर वो मैं यकुश शैतानु लहू करीनन फसा करीना, जो अपना मार्ग लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं, वला यूमिन बिल्ला है न तो खुदा पे ईमान रखते हैं, वला बिल यौमिल आखिर न रोज़े क़यामत पर ईमान रखते हैं, और जिसका साथी शैतान हो गया तो बुरा साथी है। ये लोग जो दिखा के जो माल दे रहे हैं, हकीकत में अल्लाह ईमान नहीं रखते ना रोज़े क़यामत ईमान रखते हैं, सिर्फ खुद पसंद है, अपनी शोहरत चाहते हैं, तो इनका साथी शैतान अल्लाह कहता है। सुभान अल्लाह ने सीधे बात शैतान की कर दी कि उसका साथी शैतान है, तो शैतान का दोस्त हो गया वो सा करीना वो बुरा साथी है। अब ये आखिरी आयत है ना, ये रोने वाली आयत है, मोमिन रोता है, वो जो मोमिन है ना रोएगा, इस आयत बड़ी नाजुक आयत है। वो ये आखिरी आयत है आज की, वो माजा अलहिम लव आमनु बिल्लाह वल यौमिल आखिर व अनफकू मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह व कान अल्लाह बिहिम अलीमा, उनका क्या नुकसान हो जाता कि वो खुदा पर और रोज़ क़यामत पर ईमान ले आते और जो कुछ हमने दिया उसको खर्च कर देते, और खुदा उनसे खूब वाकिफ़ है। इसमें खुदा ताला ने एक ताज्जुब दिखाया है, अरे खुदा बंदा जो 70 गुना अपनी माँ से ज़्यादा मोहब्बत करता है, वो क्या सोचता होगा, जैसे उनका क्या नुकसान हो जाता है अगर खुदा पर रोज़ क़यामत पर ईमान ले आते, मुझ पर ईमान ले आते, करे जा रहे हैं खर्च लोगों को दिखाने के लिए, अरे मुझ पर ईमान लाते, मैं बैठा हूँ ना मोहब्बत देने,
मैं तुम्हारा रब हूं ना, तुम मुझे छोड़कर। देखे अल्लाह ताला को अपन कितनी ईज़ा देते हैं, अल्लाह को हम कितनी ईज़ा देते हैं। वो माजा अलैहिम लव आमनु बिल्लाह वल यौम, रोना, अरे मोमिन रो, इसको क्या हो जाता, उनका क्या नुकसान हो जाता, क्यों खुदा और दाखने ले आते और जो मैंने जो कुछ दिया उसमें खर्च कर देते। वो खुदा उनसे खूब वाकिफ, अरे खर्च करने वाला कौन खर्च करा, जैसा अहलुल बैत ने खर्च करा किसी ने खर्च नहीं करा। हमने अभी आयत पढ़ी थी, ये आयत पढ़ी थी क्या, इसमें आयत में पढ़ा था किस किस पर एहसान करो, वालदेन पे एहसान करो, क़ुरबा पे एहसान करो, अब पढ़ा था ना अभी आयत, क़ुरबा पे एहसान करो, यतीमों पे एहसान करो, मोहताजों पे एहसान करो, पड़ोसी पे एहसान करो, पास में बैठे वालों पे एहसान करो, मुसाफिरों पे एहसान करो, जो कब्ज़े में उन पे एहसान करो। इमाम हुसैन से कोई बड़ी मिसाल नहीं मिलेगी। वालदेन पे एहसान क्या करा उन्होंने, सरकार फरमाते हैं मैं और अली दोनों तुम्हारे वालदेन हैं, वालिद हम तुम्हारे वालदेन हैं, हम तुम्हारे वालदेन थे। तो जब ही ज़ियारत इमाम हुसैन में पढ़ते हैं कि आप उनके बेटे हैं, आप रसूल अकरम के बेटे हैं, आप इमाम अली के बेटे हैं, वालदेन पे जो एहसान करा, शहादत दे के ये एहसान कभी कायनात नहीं भूलेगी, जो वालदेन पे एहसान करा। फिर क़ुरबा पे एहसान करा, ऐसा क़ुरबा पे एहसान करा कि भांजे भतीजे सब जान छिड़कते थे, भाई जान छिड़कते थे, इमाम हुसैन से कोई मिसाल बेहतर है ही नहीं शायद के लिए, जान छिड़कते। यतीमों पे क्या एहसान करा, यतीम भतीजा, यतीम बच्चों, जब मालूम पड़ा मुस्लिम बिन अखिल शहीद हो गए तो उनकी बच्ची के सर पे हाथ फेरा, ये एहसान यतीमों पर और मोहताजों पर, और किस पे, और किस पे एहसान, साथ में बैठने वालों पे, असहाब पे, साथ में जो उनके साथ चले आए, या वो जो कि जो उनके साथ थे साहबी बिल जम्बी, जो कि जर्नी में साथ हो गए थे, कौन, वहबे कल्बी जर्नी में साथ हो गए थे, तो ऐसे आशिक हो गए जान दे दी, और कौन जो तुम्हारे कब्ज़े में है, जो कब्ज़े में कौन, डोंडी गुलाम, हाय फिजा को देख लें, हाय जोन को देख लें, कि जब शहादत का वक्त आया तो कहा इमाम हुसैन ने कहा ए जोन अब शहादत का वक्त आ गया है, अब तुम चले जाओ, तुम चाहो तो चले जाओ। जोन ने कहा ए मौला आप जब तक तो ज़िंदगी भर साथ दिया, अब जन्नत में जाने की बात आई तो आप उससे अलग हो रहे हैं, आप नहीं चाहते कि मेरा गंदा खून आपके खून के साथ मिले। मौला ने कहा जोन मैंने तुझे इजाज़त दी। आपका कैसा बढ़ा गया।